दोस्तों आज अपन बात करेंगे अगर किसी के छाती में कफ जम गया है, वेट कफ बोल सकते हैं दोस्तों, खांसी जा नहीं रही है तो उसके लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप आती है जो कि बहुत ही रिजनेबल है। मात्र 40 रुपये की आती है जो मार्केट में आपको डिस्काउंट करके 35 रुपीज़ के आसपास मिल जाएगी दोस्तों। इसके अंदर अमरोक्जोल रहता है और साल्ब्यूटामॉल रहता है दोस्तों। ये आपके कफ को निकाल फेंकता है दोस्तों। इसको 5 से 10 ml सुबह शाम खाने के बाद लेना होता है। बाकी आप डॉक्टर की दिशा अनुसार ले सकते हैं दोस्तों। एरिस्टो कंपनी की आती है, अमरोडिल एस नाम से आती है।